Hello everyone, welcome to Maths of Fun and Art. In today's video, I'm going to give you an activity on relations and functions. My dear students, you have to do some activities in internal assessment in first term as well as in second term. Relation function is the topic which will be in first term, so this activity you will do in first term. In today's activity, I'm going to tell you how to find total number of reflexive relations and symmetric relations in a given set. This activity will also help you in doing objective kind of questions. Now children, let's start the activity. See, look here, the objective of the activity is, to find the number of reflexive relations that can be defined on a set A with n elements. And the required material I have written, grid paper, white paper, glue, scissors, whatever you need you can write. Or instead of this, you can also make the grid in graph sheet also. Here, next I have written method, but you can add one more heading here. What? Previous knowledge. Previous knowledge, you know what about relations. You know that R is subset of any, if A and B are any two non-empty sets, then R is subset of A into B. This is one more heading you have to add here. It is previous knowledge. And N A into B, number of elements in A into B, Cartesian product, that also you know from 11th, you can write this in previous knowledge. Then method, I'll show you just now. I have made some grids 2x2, 3x3 and 4x4. Then what I have done, I have taken one elemental set. See, look here, one elemental set when A has only one element A, then two elemental set and three elemental set. This I have taken. So now let's go for observation. I am taking here three cases. I have made three grids. See, look here. These are the three grids. Grid taking element 1, then taking two elements. Two elements are here. Then I have taken three elements. Now, if I take one, I have made the grid, squares I have made. This is element A and this is a diagonal element. Then A and B and A and B, A, B, C, A, B, C. I am going to take one by one all these grids. Let us go for grid number 1. Grid number 1 means when A has, set A has only one element. Now see, look at NA is 1 and N A into A is, A into A mein kitne element honge? 1 hi hoga. Kaise aayega? 1 into 1. You know that relation aapko aata hai. R mein kitne total, R is subset of A cross A. And A cross A में कितने element होते हैं? N into N. This is 1 square. 1 आ जाएगा. Number of elements in the diagonal? 1. Diagonal में एक ही element है. Remaining elements? 0. And reflexive relations. देखो, एक ही element है और यही reflexive है. तो reflexive elements सिर्फ एक ही है और यही है. तो this is 1. अब अगर reflexive आएगा, तो A, A is 1. This is about case 1. Now I am going to move for case 2. Now see, look here, case 2, what I am doing here, I have taken, see, look here, case 2, number of elements, set A has, A is AB. I have taken two elements in this set. How many total elements are there? 2 into 2. There are 4 elements. I can write 2 square because this is a square of 2. Now, number of elements in the diagonal. Let us see. Number of elements in the diagonal are 2. This one and this one. Number of remaining elements. Remaining elements only 2. 2 are remaining elements. How I am going to calculate? Total number of elements mein se number of elements in the diagonal agar hum subtract kar denge. 2 square minus 2. So this will give me remaining elements. Now go for reflexive
एलिमेंट्स। अब रिफ्लेक्सिव रिलेशंस कितने होंगे? देखो इसमें हमारे पास रिलेशंस हैं कौन कौन से, ए ए फॉर बीइंग एनी रिलेशन रिफ्लेक्सिव, ए ए एंड बी बी, एक तो यही रिफ्लेक्सिव हो जाता। दिस इज दीज टू एलिमेंट्स आर इम्पोर्टेंट। अब इसके अलावा अनदर रिलेशंस आर वन हमारे पास क्या, ये आर वन लिख सकती हूँ मैं इसको, आर टू मेरे पास अनदर रिलेशन क्या हो सकता था, आर टू इज दीज टू एलिमेंट्स ए ए और बी बी को तो आना ही है, इसके अलावा आई कैन राइट ए बी, दिस इज अनदर। एंड आर थ्री देखो ए ए बी बी ये तो होना ही होना है, इसके साथ बी ए आ सकता था और एक और हो सकता था आर फोर, दिस इज हाउ व्हाट ए ए बी बी ए बी एंड बी ए। अब कुछ नहीं बचा, अब कुछ भी नहीं बचा, देखो कहाँ से नहीं बचा, ये सब आ गए, सारे एलिमेंट आ गए, नथिंग इज देयर। तो टोटल नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस कितने आए, फोर। टोटल नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस हेयर इज फोर। दिस डिस्क्रिप्शन यू विल राइट इन योर फाइल पेज। नाउ सी, अब आया कहाँ से ये टू की पावर फोर, है क्या हमारे पास एक्चुअली, इसके लिए बेस क्या है, मैं ये आपको बताने जा रही हूँ। दिस वन यू विल पॉज दिस वीडियो एंड मेक अ नोट। नाउ लुक एट दिस, इसके बेस में एक्चुअली है क्या। सी डायगनल में ए ए और बी बी, ए ए एंड बी बी तो आने ही आने हैं, बाकी बचे एलिमेंट्स रिमेनिंग एलिमेंट्स हैं टू, रिमेनिंग एलिमेंट टू हैं तो ये तो कंपलसरी हैं। अब जो बाकी एलिमेंट बचेंगे उनके बनेंगे सबसेट। टू एलिमेंट के नंबर ऑफ सबसेट्स कितने हुए, टू एलिमेंटल सेट के नंबर ऑफ सबसेट्स, हाउ मेनी नंबर ऑफ सबसेट्स, टू रेस्ट टू पार टू। अब ये टू रेस्ट, ये टू कहाँ से आ रहा, देखो टू रेस्ट टू पार टू कहाँ से आ रहा, ये है टू रेस्ट टू पार, रिमेनिंग एलिमेंट हमारे पास आए कहाँ से, यहाँ से आएंगे, क्योंकि इसको जब जनरलाइज करेंगे तब ये फॉर्मूला आएगा। आप ये भी लिख सकते थे, देखो परमिटेशन का भी मैं आपको एक यहाँ पर दे रही हूँ, ये जो टू एलिमेंट बचे हैं इन टू एलिमेंट्स के पास टू ऑप्शन हैं। फर्स्ट एलिमेंट के पास टू ऑप्शन हैं, ए बी के पास टू ऑप्शन हैं आने के, या तो ये आए या ये नहीं आए, तो कितने ऑप्शन हो गए, टू। ऐसे ही बी ए के पास भी कितने ऑप्शन हैं, टू, तो टोटल वेज कितने हो गए, टोटल वेज हो गए टू इंटू टू। तो देर आर टू मैथड्स, मैंने आपको टू मैथड्स बता दी, दिस मैथड इज सफिशियंट, यहाँ तक सफिशियंट है, ये तो अल्टरनेट हमने बताया है टू फाइंड अ टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स। दिस केस नंबर थ्री, नाउ सेट ए हैज थ्री एलिमेंट्स ए बी एंड सी, ए बी एंड सी, दिस इज द ग्रिड, आई हैव मेड अ ग्रिड, दिस इज अ स्क्वेयर। Now, how many total elements will be there? There will be 9 elements, 3 square. You know that how to find total number of relations. N A into A. This is what? How many? 9. Ye 9 elements hain is grid mein. Then, number of elements in the diagonal. Look at this. Diagonal mein similar elements. A, A, B, B, C, C. How many elements? 3. Bahut hi aasan hai. Agar ye 3 by 3 ki grid hai, तो डायगनल में थ्री एलिमेंट्स होंगे। एंड हाउ मेनी रिमेनिंग एलिमेंट्स, लुक एट दिस, ये थ्री को टोटल में से हटा दो, टोटल कितने थे, थ्री स्क्वेयर, टोटल इज थ्री स्क्वेयर, देन थ्री स्क्वेयर में से ये थ्री एलिमेंट्स को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या आ जाएंगे, रिमेनिंग एलिमेंट्स आ जाएंगे, रिमेनिंग एलिमेंट्स हो गए सिक्स। थ्री स्क्वेयर माइनस थ्री लिखना ये ज़्यादा अच्छा है, सिक्स आप बाद में लिखोगे, पहले लेट मी डिस्कस दिस। अब आता है नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस, देखो अब आता है नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस, नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस बहुत ही आसान सा है। देखो ये डायगनल एलिमेंट, हर केस में ये डायगनल एलिमेंट्स, व्हाट व्हिच एलिमेंट्स, ये जो डायगनल एलिमेंट्स हैं कौन से एलिमेंट्स, ए ए बी बी सी सी, ये तो आएंगे ही आएंगे, ए ए बी बी सी सी तो आएंगे ही आएंगे। अब इसके अलावा अदर एलिमेंट, ये भी आ सकता है, ये नहीं भी आ सकता है, ये आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। देखो ये डायगनल है, थ्री एलिमेंट्स डायगनल के इधर हैं,
थ्री एलिमेंट्स डायगोनल के अपोजिट हैं। सो ये एलिमेंट आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, मीन्स हाउ मैनी टोटल एलिमेंट्स आर देयर, इसके अलावा रिमेनिंग एलिमेंट्स कितने थे। रिमेनिंग एलिमेंट्स 3² - 3 थे। 3² - 3 के टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स, नंबर ऑफ सबसेट्स कितने होंगे, 2² - 3। तो दिस इज 2² - 6। 2² - 6, देन टोटल नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस विल बी 2² - 6। अब आप इसको अल्टरनेटिवली कैसे लिखेंगे, सी लुक हियर, देयर आर 6 एलिमेंट्स, रिमेनिंग एलिमेंट्स आर इज इक्वल टू 6। रिमेनिंग एलिमेंट्स आर 6, सो एवरी एलिमेंट हैज अ चॉइस, ईदर इट मे कम, हैज टू चॉइसेस, ऑप्शंस टू टेक, ये परमिटेशन कॉम्बिनेशन की तरह है, ऑप्शंस टू टेक ईच एलिमेंट ऑप्शंस इज इक्वल टू 2। टू ऑप्शंस हैं, क्यों हैं, या तो वो एलिमेंट आएगा या नहीं आएगा, तो टोटल ऑप्शंस, टोटल वेज या मेथड्स, ऑप्शंस टोटल वेज विल बी 2 × 2 × 2 अप टू 6 times। दिस इज 2² - 6। अब ये 2² - 6 कहाँ से आया, क्योंकि आई एम गोइंग टू जनरलाइज दिस, 2² - 6 आया था, 6 कहाँ से आया था, यहाँ से आएगा, 3² - 3 से आया था। तो दिस इज द टोटल नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस इन अ ग्रिड ऑफ 3x3। इफ देर आर थ्री एलिमेंट्स इन एनी सेट देन देर विल बी टोटल नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस 2² - 6। नाउ आई एम गोइंग टू जनरलाइज दिस, व्हाट विल बी फॉर एन। अब अगर n आ जाएगा तो ऑब्जर्वेशन टेबल में आप n के लिए फॉर्मूला कैसे लिखोगे, दैट आई एम गोइंग टू टेल यू। नाउ लेट अस जनरलाइज दिस, इफ एनी सेट a हैज n एलिमेंट्स, देन व्हाट विल बी टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स, दिस विल बी n × n, दिस आई कैन से n² दिस इज नाउ जनरलाइज मेथड, दिस ऑल्सो यू विल राइट। देन नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन इट्स डायगोनल, डायगोनल में कितने एलिमेंट होते हैं, डायगोनल अगर वो n by n की स्क्वायर होगी तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन द डायगोनल इज n। रिमेनिंग एलिमेंट्स कितने हो जाएंगे, देखो रिमेनिंग एलिमेंट्स क्या होगा, ये टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स में से n को सब्ट्रैक्ट कर दो। नाउ फॉर रिफ्लेक्सिव रिलेशन, रिफ्लेक्सिव रिलेशन के लिए आपके पास है क्या, ये जो डायगोनल में एलिमेंट है इन्हें तो आना ही आना है, तो इनके लिए तो कोई ऑप्शन बचा ही नहीं, इनका तो कोई चारा ही नहीं, ये तो आएंगे ही आएंगे, इनका कोई ऑप्शन नहीं, कोई केस नहीं, ये तो आएंगे। अब बचे इतने ऑप्शन बचता है इनके लिए, इनके लिए टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स ही 2² - 2 टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स n² - n, देन नंबर ऑफ सबसेट्स, रिलेशन क्या होता है, सबसेट होता है, टोटल नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशंस इज इक्वल टू टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स इन द सेट कंटेनिंग n² - n एलिमेंट्स, दिस इज इक्वल टू 2² - n² - n। Now look at this observation table. Observations you have seen just now. You will copy down that and then you can fill this observation table. This is the observation table. Please fill it. And here also you can write, number of reflexive elements. You can write 2² - n². You can write it here. Now next is, look at this, the next is conclusion you can write, just now I said and you have done the activity, here you can write the conclusion also. Then application, what is the application, a very very important application,
See, this activity can be further extended to find the number of symmetric lesions on a finite set A and the total number of reflexive and symmetric lesions. These both are very very important. ये दोनों की दोनों चीज़ें important हैं. Symmetric relations भी आप बिल्कुल ऐसे ही find out कर सकते हैं जैसे मैंने reflexive relations को find out किया है. So this is all about this activity. Please note down this.